लड़के जितने भी थे मेरे गांव में, जो बैठते थे दोपहर को आम की छांव में, बड़ी रौनक हुआ करती थी जिनसे घर में, वो सब के सब कमाने गए शहर में। ऐसा नहीं कि रहने को मकान नहीं था, बस यहाँ रोटी का इंतजाम नहीं था। हास परिहास का आमतौर पर अब उपवास रहता है। मेरा गांव अब उदास रहता है। बाबूजी ठंड में सिकुड़े और पसीने में नहाए थे, तब जाकर 3 कमरे किसी तरह बनवाए थे। अब तीनों कमरे खाली हैं, मैदान बेजान है, छतें अकेली हैं, गलियां वीरान हैं। माँ का शरीर भी अब घुटनों पर भारी है। पिता को हार्ट और डायबिटीज की बीमारी है। अपने ही घर में माँ बाप का अब वनवास रहता है। मेरा गांव अब उदास रहता है। छत से बतियाते पंखे, दीवारें और जाले हैं। कुछ मकानों पर तो कई वर्षों से ताले हैं। बेटियों को ब्याह दिया गया, ससुराल चली गई। दिवाली की छुरछुरी, होली की गुलाल चली गई। मोहल्ले में जाओ जरा झांक के तो देखो किसी कपाट पर बैठे मिलेंगे बाबूजी, किसी कुर्सी किसी खाट पर। सावन के झूले उतर गए, भादों भी निराश रहता है। मेरा गांव अब उदास रहता है। कबड्डी, वॉलीबॉल, अंताक्षरी सब वक्त की तह में दब गए। गांव के लड़के जब से कमाने शहर गए, अब रामलीला दुर्गा पूजा की वो बात नहीं रही। गर्मियों में छतों पर हलचल की रात नहीं रही। दलान में बैठे बुजुर्ग भी स्वर्ग सिधार गए। जो जीत गए थे मुश्किलों से, वो बीमारियों से हार गए। ये अंधी दौड़ तरक्की की गांव सुना कर गई। खालीपन का घाव अब तो दुगुना कर गई। जाने वाले चले गए प्रकाश, यहाँ कौन अनायास रहता है। मेरा गांव अब उदास रहता है।